तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। आई होप आप सभी बढ़िया होंगे। तो आज हमारे सामने RX 100। ये काफ़ी ज़्यादा ओल्ड बाइक है और एक एंटिक बाइक बन चुकी है अभी, क्योंकि बहुत ज़्यादा रेयर है अभी। तो आज हम चेक करेंगे कि इसके साउंड वगैरह कैसा है और कैसी ये भगती है। सब कुछ चीज़ें चेक करवाऊँगा आप सभी को। बाकी इसके अंदर इसकी जो जाली लगी हुई है, इसको लगा के भी एक बार साउंड चेक करेंगे एंड इसको हटा के भी एक बार साउंड चेक करेंगे कि कैसी साउंड आ रही है इसके अंदर। तो चलो मैं अभी इसको चलाता हूँ एंड आप सभी को दिखाता हूँ। तो भाइयों चलो अभी स्टार्ट करते हैं इसको, मैं आप सभी को दिखाता हूँ। तो भाइयों अभी चलते हैं एंड आप सभी बताना कि आवाज़ कैसी लग रही है आपको। भाई काफ़ी ज़्यादा मस्त साउंड आ रही है इसकी और चलने भी काफ़ी सही है। बाकी यार इसके ना ब्रेक जो है वो थोड़े लूज़ है, तो उस वजह से मैं इसको सही से रेस नहीं दे पा रहा। और मेरे को लग रहा है कि इसकी स्लोरिंग भी काफ़ी ज़्यादा कम है, तो उसी वजह से बार बार बंद हो रही है। बाकी कोई नहीं, चलो। अंदर तो बिल्कुल ही ब्रेक को न कती भी वो ढीला कर दिया या काल स्लिप काट रही थी, बहुत ज़्यादा ब्रेक ढीला है, जब मैं ढीला कर दिया। तो भाई अभी इसकी जाली खोलते हैं और उसके बाद में आप सभी को चेक करवाते हैं साउंड। और इस बाइक पे हाथ जल्दी से जमता नहीं है, और जब जम जाता है जब ये रॉकेट की तरह भगती, क्योंकि ये पुरानी बाइक है ना, तो इसका सारा सिस्टम उल्टा रहता है। तो भाई इसीलिए मेरे से चल नहीं रही थी सही से एकदम। तो अभी इसकी साउंड चेक करवाते हैं आप सभी को। पहले इसको करते हैं न्यूट्रल एंड उसके बाद में इसको स्टार्ट करके आप सभी को साउंड चेक करवाएंगे इसकी। तो अंकित करिए स्टार्ट। अभी चेक करना है इसकी साउंड। भाई बहुत ज़्यादा लाउड हो गई है बाइक। तो भाइयों अभी इसको स्टार्ट करते हैं। इसकी जाली निकाल दी हमने, तो अभी आवाज़ चेक करना है कैसी लग रही है। भाई काफ़ी ज़्यादा लाउड है। भाई इसके अंदर ना पहले तो हाथ सेट होता नहीं है, बस जब हाथ सेट हो जाता है ना तो भाई ये रॉकेट बन के भागती है पूरी। अभी मैं आप सभी को दिखाता हूँ इसकी पावर। भाई पावर तो खतरनाक है यार, इनसेन पावर है इसके अंदर। तो अभी चेक करो भाई। तो भाई क्या खतरनाक पावर है। तो भाई मस्त मज़ा आ गया चला के, खतरनाक मज़ा आ गया इसको चला के। और भाई अगर आप सभी को ना इस पे और ज़्यादा वीडियोस चाहिए तो मैं और भी वीडियो ला दूंगा। आप सभी कमेंट करके बताना अगर आप सभी को इसके ऊपर कोई डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो मैं वो भी लेके आऊँगा। तो भाइयों आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलता हूँ आप सभी को एक मस्त सी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। तो चलो, टेक केयर एंड बाय बाय।